सो फाइनली हम पहुंच चुके हैं रायतापानी डैम में। हेलो एवरीवन, मैं एक सीरीज चालू करने जा रहा हूं, डैम सीरीज। इस डैम सीरीज में आप देख पाएंगे भोपाल और आसपास के कुछ खूबसूरत डैम, जो कि मैं आपको एक एक करके दिखाऊंगा। तो चलिए आज शुरुआत करते हैं अपने इस सीरीज की पहली डैम की। फाइनली हम पहुंच चुके हैं रायतापानी डैम में। Oh my God! So this is the view of Ratapani Dam. You can see this. जब बांध में पानी अपनी क्षमता से ज़्यादा हो जाता है, उसके लिए ये गेट बना है, यहाँ से पानी बाहर निकल जाता है। वो सामने आप मीटर भी देख सकते हैं। पिछले साल जब मैं आया था तो यहाँ बहुत खूबसूरत नज़ारा देखने को मिल रहा था, क्योंकि पानी काफ़ी ज़्यादा हो गया था बांध में, तो पानी पूरा का पूरा बाहर जा रहा था। एकदम ऐसा नज़ारा, खूबसूरत नज़ारा लग रहा था कि कुछ पूछिए मत। वो सामने मीटर दिख रहा होगा आपको, और इसके पीछे ये जंगल है जो कि इसकी खूबसूरती को और ज़्यादा बढ़ा देता है। ये सामने आप पत्थर देख सकते हैं। ये पत्थर इसलिए लगाए गए हैं कि बांध मजबूत हो सके। जो हवा के साथ बहाव है वो काफ़ी तेज़ हो जाता है, तो बांध को टूटने से बचाने के लिए इस तरह के पत्थर लगाए गए हैं। ये आप देख सकते हैं।